अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो आज फाइनली हमने अपने ज़मीन में ट्रैक्टर चला रहे हैं। ये रूसी ट्रैक्टर मंगाया है हमने, तो आज हम आप लोगों को दिखाएंगे। ये गोबल चला रहे हैं हम लोग। अभी ये कणकी वगैरह लगाएंगे हम लोग इस ज़मीन में सारे में। ये भाई बैठे हुए हैं, तो ये आप देख सकते हैं गोबल। ये सारा चला लिया है भाई ने, अब ये साइड रह गए हैं। बस ये मकाड़े चला रहे हैं भाई, और सारा चला लिया।